आज खाना है आलू के पराठे गर्मा गर्म बारिश के मौसम में इतने नरम नरम। देख सकते हैं आप, इतना मौसम इतना ख़राब हो गया है। आप देख सकते हैं चूल्हे पर हमने पन्नी ढककर रख दी है। थोड़ी सी ही वीडियो हमने बना पाई है आज। अरे लली बहुत और तेज चलिए चलते हैं खाना भी अपने नहीं बना पाएंगे। सामान की तरफ। आज भी आलू पहले ही उबलने रख दिए थे, आटा भी गूंद लिया था। आज छोटी सी वीडियो हमारी तैयार हो पाएगी और जल्दी जल्दी में इतनी वीडियो बना पा रहे हैं। आप इंजॉय लीजिए। मिर्च पीस लेते हैं और सारा ही काम हमने कर लिया था। वैसे भी बारिश का मौसम इतना ही ज़्यादा ख़राब था कि बहुत ही ज़्यादा। आटा भी गूंद के हमने तैयार कर लिया था। अब इसे चिकना लेंगे। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा। बच्ची की आवाज़ आ रही है, बच्ची भी हमें परेशान कर रही है, लेकिन वो ठीक है। अब वो कह रही मम्मी गोदी ले लो, गोदी ले लो। अब हम अभी आटा गूंद के उसके बाद गोदी लेंगे। अब हम वॉइस भी ओवर कर रहे हैं इसी के साथ साथ ऊपर से, तो हम उसे भी गोदी लेना है। अब सारे सामान हमने तैयार कर लिया है। कि बच्चे हैं जो छोटे परेशान करते ही हैं, ऐसी बात नहीं है, हर किसी के बच्चे परेशान करते हैं। हमने आटा भी गूंद के तैयार कर लिया है। इधर सीटी भी आ चुकी है। मौसम आप देख सकते हैं कितना ख़राब हो चुका है। पल्ली ढककर रख दी है और देख सकते हैं इसी के नीचे हमने कंडे और लकड़ियाँ रख दी हैं। आप देख सकते हैं पानी टपक रहा है, बहुत ही गीला हो चुका है ये। अब हम यहीं तक वॉइस ओवर कर पाएंगे। आप लोग एंजॉय लीजिए। और गर्मा गर्म पराठों का आपके लिए भी ये पराठा तैयार है। देख सकते हैं सारा सामान हमने इसमें डाल दिया है। आप इंजॉय लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा। आज हमने जल्दी जल्दी में ऐसी वीडियो डाल दी है और अच्छे से अच्छी वीडियो आया करेंगी धीरे धीरे।
हमें ही खुद करना पड़ता है सब कुछ, जैसे कि एडिटिंग वेटिंग सब कुछ हम अकेले ही करते हैं। इतने गर्मा गर्म पराठों के साथ एंजॉय कीजिए आप लोग। ये आपके लिए तैयार हो गया है पराठा, इतना सॉफ्ट इतना मुलायम, भर भर के आलू पराठे बना रहे हैं। ये है खेत के आलू, उससे ही हम पराठे बना रहे हैं।